एक ऐसा लड़का जिनको इस YouTube की घनघोर दुनिया में कहीं पे भी साउंड इफेक्ट नहीं मिला, तो बेचारे ने ऐसा वीडियो बनाना शुरू कर दिया। दाना से कबूतर फंसाया जा सकता है मेरे भाई, बाज नहीं। ओह क्या बात है, गाली, तालियां तालियां। भाई तू ना ही कबूतर है और ना ही बाज, तू है बीच वाला, जिनको हम लोग कहते हैं बाज। यार इनके आगे मैं कुछ नहीं बोल सकता, तुम ही लोग वीडियो के मोर्चे संभालो। ठीक है, तो कमेंट करके तुम लोग भी ढोल बजा लो, बस हाथ से ताली मत बजाना यार, छक्के जैसी लगती है। लव यू।